So unit number one is on introduction to financial management. Now what topics are covered in this? They are given here on the screen. I hope you must be seeing this and it is visible to all of you. In this, we will first understand what is financial management. We will try to understand the meaning and some definitions given by some reputed authors. Then nature and scope of financial management, objectives behind managing the finance, finance function, and role and functions of the finance manager. तो देखो कोई भी कंपनी होती है तो उस कंपनी को या तो कोई भी बिजनेस हो तो उस बिजनेस को चलाने के लिए पैसों की जरूरत होती है. Without money, no business can survive. Even no business can be started without fund, without money. When here I speak fund, that means I am talking about the finance. I am talking about the money. So every business needs finance to start the business, to run the business, to pay various types of expenses, to make the investment in the business. So this chapter, or we can say this subject, deals with all these financial matters, financial aspects. So what we will cover here, let us first understand what is financial management. So see, we all know management. Somewhere you must have studied what is management. So pehle management samajh lete hain, baad mein financial management ki baat karte hain. See, management is a one broad subject, one general subject, and in management there are sub part like production management, personal management, financial management. So there are different sub branches of the management. So it is one of the branch of management. Somewhere you must have heard management means planning, organizing, directing and controlling. We all are aware about this. Okay, what is management? Management means to manage something. Now when we talk about to manage something, means management of the people may become. When you are talking about management of the people of the organization, then it is a human resource management. Sabhi company mein employees hote hain, staff hota hai, to unka bhi management karna padta hai, unka recruitment, selection, training, development. तो ये सारे एरियाज जो होते हैं वो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सब्जेक्ट में आ जाते हैं. उसी तरीके से अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करें तो हियर वी विल टॉक अबाउट द मैनेजिंग द फंड ऑफ द बिजनेस. मार्केट से पैसा कैसे कलेक्ट करना है, उस पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करना है, कलेक्शन करते वक्त और इन्वेस्टमेंट करते वक्त कौन सी चीजों का ध्यान रखना है, वो सारी चीजें फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आएगी. So management is a broad subject, and management is, in simple terms, we can say planning, organizing, directing and controlling different aspects of the business. Here we will deal about fund. So we can say, in simple words, we can say financial management is planning, organizing, directing and controlling the financial affairs of the business. This is a simple meaning, simple definition of the financial management. You can see here in the meaning it is written, financial management refers to that part of management activity which is concerned with the planning and controlling of firm's financial resources. अब आप सबको पता होगा कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर होता है, कंपनीज होती है, तो कंपनी अपना बिजनेस के लिए फंड कहां से लाती है? सो दे मोस्टली कलेक्ट फंड फ्रॉम द मार्केट. कैसे मार्केट से फंड आता है? The companies are issuing their equity shares, preference shares, debentures, bonds. ये सारी securities वो market में issue करती है और इन securities से market से रुपया collect करती है. Some companies also take bank loan, long term loans from the bank for their business purpose. तो fund कहाँ से collect करना है? That is the part of financial management. Whenever a businessman has to think about collection of the fund from the market, then he has to take care of the cost of capital.
आप कहीं से भी रुपया लाते हो तो उसके पीछे कोई कॉस्ट लगता है। जैसे कि आप इक्विटी शेयर से फंड कलेक्ट करते हो तो इक्विटी शेयर होल्डर को रिटर्न में कुछ देना होता है, हम इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड देते हैं। अगर आप डिबेंचर इश्यू करते हो कंपनी के, तो कंपनी के डिबेंचर के पीछे आपको उनको इंटरेस्ट देना होता है डिबेंचर होल्डर को, तो इसको बोलेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल। इंटरेस्ट है, डिविडेंड है, ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, तो आपको वो ध्यान में रखना है। तो अगर आप फाइनेंस मैनेजर हो या तो किसी कंपनी में फाइनेंस को मैनेज कर रहे हो, तो व्हाइल कलेक्टिंग द फंड यू हैव टू कीप इन माइंड द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, दैट इज द रिटर्न विच वी हैव टू पे टू द इन्वेस्टर्स। अब कोई भी बिजनेसमैन ऐसा ही होगा कि फंड वो इसी तरह से कलेक्ट करेगा जहां से उसको कम कॉस्ट में पैसा मिले। अगर मैं इक्विटी शेयर इश्यू करता हूँ और मुझे कम कॉस्ट में इक्विटी शेयर से रुपया मिलता है, तो मैं डिबेंचर इश्यू नहीं करूंगा। अगर डिबेंचर इश्यू करने से कम कॉस्ट आती है तो मैं बैंक लोन नहीं लूंगा। सो एज अ फाइनेंस मैनेजर यू हैव डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स, एंड आउट ऑफ सो मेनी ऑल्टरनेटिव यू हैव टू सिलेक्ट वन बेस्ट ऑल्टरनेटिव वेयर कॉस्ट इज लेस। हम कहीं से भी रुपया बोरो करते हैं तो हम ऐसा पहले देखेंगे कि कहां से हमें कम इंटरेस्ट में रुपया मिलता है। तो उसी तरीके से फाइनेंस मैनेजर भी क्या करता है, वो सोर्सेस ऑफ फंड डिसाइड करने से पहले देखता है कि उसकी कॉस्ट क्या है। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर देखना है रिस्क। जब भी आप मार्केट से पैसा कलेक्ट करते हो तो उसके साथ एक रिस्क जुड़ा हुआ होता है। वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉर्पोरेट सेक्टर, वी आर टॉकिंग अबाउट द कंपनीज, जॉइंट स्टॉक कंपनी। तो जब जॉइंट स्टॉक कंपनी डिबेंचर से रुपया कलेक्ट करती है तो डिबेंचर के साथ एक रिस्क जुड़ा हुआ होता है कि कंपनी में अगर प्रॉफिट हो या ना हो, अगर लॉस भी हो तो उस टाइम पे भी डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट देना पड़ता है। और डिबेंचर का रुपया जो होता है एक फिक्स टर्म के लिए कलेक्ट होता है, जैसे कि 5 साल के लिए, 10 साल के लिए, 15 साल के लिए। आफ्टर दैट अमाउंट वी हैव टू गिव बैक टू देम, जो रुपया हमने कलेक्ट किया है हमें वापस करना है। जैसे बैंक से लोन लेते हैं तो बैंक का रुपया हमको लोन का वापस करना होता है, ऐसे डिबेंचर का रुपया भी वापस करना होता है। बिकॉज डिबेंचर इज वन टाइप ऑफ लोन, इट इज वन टाइप ऑफ बोरोड सिक्योरिटी, इट इज अ क्रेडिटरशिप सिक्योरिटी। सो रिस्क क्या जुड़ा हुआ होता है, अगर आप इंटरेस्ट पे नहीं कर सकते हो डिबेंचर के ऊपर, अगर आपने बैंक से लोन लिया है और इंटरेस्ट नहीं पे कर सकते हो, तो यहाँ पे रिस्क रहता है कि डिबेंचर होल्डर्स या तो जो बैंक है जिसको आपने मॉर्गेज में अगर कोई असेट दिया है तो वो असेट वो लोग सेल करेंगे और अपना रुपया रिकवर करेंगे। जैसे कि अगर आप बैंक से लोन लेते हो तो बैंक लोन के सामने एक सिक्योरिटी मांगती है हमारे से, या तो हमारे घर के प्रॉपर्टीज के जो डॉक्यूमेंट्स है वो हमें देना होता है, या तो व्हीकल के डॉक्यूमेंट्स देना होता है, उसके सामने हमें लोन मिलता है। उसी तरीके से अगर कंपनी रुपया कलेक्ट करती है तो कंपनी अपनी जो असेट्स होती है उस असेट्स को मॉर्गेज करती है। जैसे किसी कंपनी ने बैंक से लोन लिया या तो डिबेंचर से रुपया कलेक्ट किया, तो वो अपनी असेट जैसे कि बिल्डिंग है, प्लांट्स है, मशीनरी है, उनको मॉर्गेज करेगी, मतलब ऐसे सिक्योरिटी देगी। अब जब आप उनको पेमेंट नहीं कर पाओगे, इंटरेस्ट का पेमेंट नहीं कर पाओगे, या तो मैच्योरिटी डेट पे उनका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वापस नहीं कर पाओगे, तो दे हैव ऑप्शन दैट दे कैन सेल दिस असेट्स एंड दे कैन रिकवर द मनी। तो यहाँ पे एक रिस्क जुड़ा हुआ होता है, तो उस रिस्क फैक्टर को भी ध्यान में रखना है। अगर आप इक्विटी शेयर इश्यू करते हो तो इक्विटी शेयर होल्डर्स आर द ओनर्स ऑफ द कंपनी, उनको सिक्योरिटी में कुछ भी नहीं दिया जाता है। पर जब आप इक्विटी शेयर इश्यू करोगे तो दे बिकम्स द ओनर एंड दे हैव राइट टू वॉट इन ऑल द मीटिंग्स, इन ऑल द डिसीजंस। तो वोटिंग पावर ज्यादा लोगों के हाथ में चला जाएगा अगर आप इक्विटी शेयर इश्यू करते हो तो। इक्विटी शेयर के केस में ऐसा है कि जो है मैनेजमेंट में इंटरफियरेंस बढ़ जाएगा, क्योंकि ज्यादा इस इक्विटी शेयर इश्यू करोगे तो ज्यादा ओनर्स होंगे और उनका जो भी वोटिंग होगा उससे फाइनल डिसीजन होगा। तो अगर आपको मैनेजमेंट पे कंट्रोल रखना है, ज्यादा लोगों को इंटरफियर नहीं करने देना है, तो आप इक्विटी शेयर इश्यू नहीं करेगा। तो इक्विटी शेयर में एक बेनिफिट ये रहता है कि यहाँ पे अगर आप डिविडेंड नहीं दे पाते हो तो दे हैव नो ऑप्शन बिकॉज दे आर द ओनर्स। बट अगर डिबेंचर को आप इंटरेस्ट नहीं दे पा सकते हो, सो दे कैन सेल द असेट्स
एंड दे कैन रिकवर देयर मनी. तो रिस्क फैक्टर इक्विटी में कम है, डिबेंचर में ज्यादा है. डिबेंचर इश्यू करोगे तो डिबेंचर होल्डर ओनर नहीं होते, दे आर द क्रेडिटर्स. पर जब आप इक्विटी शेयर इश्यू करोगे तो इक्विटी शेयर होल्डर जो होते हैं कंपनी के ओनर्स होते हैं एंड दे हैव द वोटिंग राइट. तो ये जो रिस्क फैक्टर है और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है उसे ध्यान में रख के हमें मार्केट से फंड बोरो करना है या तो कलेक्ट करना है. तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में यही चीज आती है कि फाइनेंस मैनेजर हैज टू सिलेक्ट द बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन, बेस्ट अवेलेबल अल्टरनेटिव. उसको ऐसा सोर्स ऑफ फंड सिलेक्ट करना है जहां से कम कॉस्ट में उसको कैपिटल मिल जाए और जहां रिस्क भी कम हो. अच्छा, एक बार फंड आ गया कंपनी में, मान लो इक्विटी से या तो डिबेंचर या तो प्रेफरेंस से रुपया कलेक्ट कर लिया, अब फाइनेंस मैनेजर की रिस्पांसिबिलिटी बढ़ जाती है, कंपनी की रिस्पांसिबिलिटी बढ़ जाती है कि उन रुपयों को ऐसी जगह पे इन्वेस्ट किया जाए ताकि जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है उनको कुछ रिटर्न हम दे पाए, डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट दे पाए, इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड दे पाए, और कुछ पैसा हमारे पास भी बचना चाहिए कंपनी के पास ताकि फ्यूचर में हम कंपनी के ग्रोथ के लिए, एक्सपांशन के लिए उसको यूज कर पाए. सो व्हाइल मेकिंग द इन्वेस्टमेंट ऑल्सो फाइनेंस मैनेजर हैज टू टेक केयर. तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में दो चीजें मेन आती है. वन इज प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड फ्रॉम द मार्केट, मार्केट से फंड कलेक्ट करना, एक ये आस्पेक्ट आता है. और सेकंड आस्पेक्ट आता है इन्वेस्टिंग दिस फंड इन अ प्रॉफिटेबल मैनर, और इस फंड को प्रॉफिटेबल जगह पे इन्वेस्ट करना है. ये दो चीजों को मिला दो तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सम कुछ पोर्शन कवर होता है. तो फर्स्ट मीनिंग में आपको यहां पे यही बताया हुआ है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज दैट पार्ट ऑफ मैनेजमेंट विच इज कंसर्न विद द प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग द फाइनेंशियल रिसोर्सेज. दैट मींस फ्रॉम वेयर टू कलेक्ट द फंड एंड वेयर टू इन्वेस्ट दिस फंड इन अ प्रॉफिटेबल मैनर. सेकंड लाइन में आपको बताया इट डील्स विद फाइंडिंग आउट वेरियस सोर्सेज फॉर रेजिंग फंड फॉर द फर्म एंड इट्स बेस्ट यूटिलाइजेशन. जो मैंने आपको अभी बताया, मार्केट में बहुत सारे सोर्सेस है जहां से कंपनी अपना पैसा कलेक्ट कर सकती है. इक्विटी शेयर इश्यू कर सकती है, प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर सकती है, डिबेंचर इश्यू कर सकती है, पब्लिक डिपॉजिट कलेक्ट कर सकती है, बैंक से लोन ले सकती है, एंड अपार्ट फ्रॉम दिस अदर ऑप्शंस आर ऑल्सो अवेलेबल. सो आउट ऑफ दिस बेस्ट सोर्स ऑफ फंड सिलेक्ट करना है, और फंड सिलेक्ट करने के बाद अगर जब पैसा मिल जाता है, पेमेंट आ जाता है, कैपिटल कलेक्ट हो जाता है, सो दैट अमाउंट मैनेजर हैज टू इन्वेस्ट इन अ प्रॉफिटेबल मैनर. इसी जगह पर इन्वेस्टमेंट करना है जहां से मैक्सिमम रिटर्न मिल पाए. सो ऑल दिस एस्पेक्ट्स आर कवर्ड बाय द फाइनेंशियल मैनेजर. फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जो मेन वर्क होता है वो फाइनेंस मैनेजर का होता है. कंपनी में अलग अलग तरह के मैनेजर्स होते हैं, जैसे प्रोडक्शन के लिए प्रोडक्शन मैनेजर होता है, अकाउंटिंग के लिए अकाउंट मैनेजर होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव अकाउंट्स होते हैं. इसी तरह से फाइनेंस को मैनेज करने के लिए कंपनी में अलग अलग पोस्ट होती है, जिसमें एक मेजर पोस्ट होती है फाइनेंस मैनेजर. तो फाइनेंस मैनेजर का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है. अच्छा, अब देखते हैं इसकी डेफिनेशन. Now, one of the definition is given by one author. He says, business finance can be broadly defined as the activity concerned with the planning, raising, controlling, and administrating the funds used in the business. देखो, ये जो भी लोग डेफिनेशन देंगे वो ये मैनेजमेंट के ये वर्ड्स तो कॉमनली यूज करेंगे ही, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, एडमिनिस्ट्रेटिंग, ये सारे मैनेजमेंट के वर्ड्स हैं. बिकॉज मैनेजमेंट इज नथिंग बट ऑल दिस थिंग टूगेदर, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग. तो यहाँ पे यही चीज बोली हुई है इन्होंने कि बिजनेस फाइनेंस या तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है क्या. तो कि फाइनेंस का एक प्लानिंग करना कि कहाँ से हम रुपया कलेक्ट करेंगे, उसको रेज करना, उसको कलेक्ट करना, और बाद में उसके ऊपर कंट्रोल रखना, मतलब उसका मिसयूज नहीं होना चाहिए क्योंकि ये पैसा आपका नहीं है. इक्विटी शेयर होल्डर ने पैसा दिया है, डिबेंचर होल्डर ने पैसा दिया है, इन लोगों को पैसा आपको वापस करना है आज नहीं तो कल. तो यू हैव टू मैनेज देयर फंड. इसलिए जो ये वर्ड्स यूज किए हुए हैं, कंट्रोलिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिंग द फंड्स यूज इन द बिजनेस. तो इस डेफिनेशन में भी आपको दो एरिया मिलेंगे. वन इज द कलेक्शन ऑफ द फंड एंड सेकंड इज बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ द फंड. सो दैट इज फाइनेंशियल मैनेजमेंट.
सेकंड ऑथर आपको बता रहा है फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज द ऑपरेशनल एक्टिविटी ऑफ ए बिजनेस दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑप्टेनिंग एंड इफेक्टिवली यूटिलाइजिंग द फंड नेसेसरी फॉर एफिशियंट ऑपरेशंस। आप इस डेफिनेशन को भी देखो, सबकी वर्डिंग सबकी टर्मिनोलॉजी भले अलग अलग हो पर सभी यही बात कर रहे हैं कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज डीलिंग विद द टू मेन एरियाज। वन इज द कलेक्शन ऑफ फंड, जिसके लिए यूज किया हुआ है वर्ड्स रेजिंग फंड, ऑप्टेनिंग फंड, एंड सेकंड पोर्शन बोला हुआ है बेस्ट यूटिलाइजेशन, या तो कोई बोल रहा है इफेक्टिव यूटिलाइजेशन, मतलब उसको प्रॉफिटेबल वे में इन्वेस्ट करना है। ये दो चीजों को मिला दो तो बन जाता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो हम इसके ऊपर यहाँ पे कंक्लूजन दे सकते हैं जो लास्ट में तीन चार लाइन में दिया हुआ है। दस फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज मेनली कंसर्न विद द इफेक्टिव फंड मैनेजमेंट। व्हेन वी टॉक अबाउट मैनेजमेंट ऑफ फंड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन देन इट इज अ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। व्हेन यू टॉक अबाउट द इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ द मैन पावर देन इट इज अ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। व्हेन यू थिंक अबाउट इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ द प्रोडक्शन एक्टिविटी ऑफ द बिजनेस देन इट इज अ प्रोडक्शन मैनेजमेंट। लाइक वाइज when we talk about effective management that is planning organizing and all this thing of fund of the business then it is a financial management. So financial management में हम fund management की बात करेंगे, company का जो finance है कहाँ से collect करना है, कहाँ उसको invest करना है, कौन से criteria ध्यान में रखने हैं collection के time पे और investment के time पे, ये सारी चीजें इस subject में आने वाली है। In simple words, financial management as practiced by business firm can be called as corporation finance, या तो corporate finance और business finance. तो financial management के अलग अलग नाम भी है, इसको corporate finance भी बोलते हैं, business finance भी बोला जाता है. Okay, so this is all about financial management. तो अगर मैं आपको पूछूं कि financial management में कौन सी दो main activity आएगी तो क्या बोलोगे? चलो anyone please. Which two main activities are covered in the financial management? Can anyone please? Financial management में कौन सी दो main activity आएगी? भास्कर रॉय, पुलिंसा, अच्छा चैट में लिखा हुआ है, चलो देख लेते हैं. Yes, very nice. भास्कर राय रॉय चौधरी ने आंसर दिया है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज डीलिंग विद द रेजिंग ऑफ फंड्स, वेरी गुड, एंड यूटिलाइजेशन ऑफ इट, एक्सेलेंट, सही जा रहे हो. फाइनेंशियल मैनेजमेंट डील्स विद दिस टू मेन एरियाज, कहां से पैसा कलेक्ट करना है एट लोअर कॉस्ट ऑफ कैपिटल विथ लो रिस्क, और मैनेजमेंट का कंट्रोल भी हमारे हाथ में रहे उस तरीके से कलेक्ट करना है, और उसका इन्वेस्टमेंट हमें प्रॉफिटेबल वे में करना है ताकि जिनसे रुपया कलेक्ट किया है उनको हम रिटर्न भी दे पाए, रिटर्न इन द सेंस इंटरेस्ट दे पाए, डिविडेंड दे पाए, और हमारे पास भी कुछ पैसा बचे ताकि हम फ्यूचर के एक्सपांशन के लिए उसको यूज कर पाए. देखो पहले का एक टाइम ऐसा हुआ करता था, लोग आज से 40-50 साल पहले की बात करें तो लोग ऐसा बोलते थे कि कभी किसी से लोन लेना नहीं है, अगर बिजनेस करना है तो खुद के पैसे से करना है. दैट वॉज द थिंकिंग ऑफ द पीपल, लोन कभी लेना नहीं है, एक तरह का एक सोच लोगों के माइंड में पहले चलता था कि कोई भी बिजनेस करना है खुद के पैसे से करना है, पार्टनरशिप कभी भी नहीं करनी है, पार्टनरशिप में कभी आप आगे नहीं आओगे, प्रॉब्लम्स ही होंगे, इस तरह की सोच पहले चलती थी. जबकि आज क्या है, माहौल पूरा बदल चुका है. आज का बिजनेसमैन सक्सेसफुल तभी हो सकता है जब वो ऐसा सोचता है कि खुद का पैसा कभी बिजनेस में मत लगाओ, लोगों से रुपया लो, उससे बिजनेस करो और आगे बढ़ो. दैट इज द टुडेज थिंकिंग. तो आज फाइनेंशियल मैनेजमेंट उसी लिए आया है. कंपनी करती क्या है, कंपनी खुद का पैसा कहाँ लगाती है, कंपनी लोगों का ही रुपया लगाती है और उन्हीं रुपयों से कंपनी का ग्रोथ होता है. सो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में यही चीज है कि यू हैव टू कलेक्ट फंड फ्रॉम द मार्केट इन अ चीपेस्ट वे, यू हैव टू अर्न मनी फ्रॉम दैट फंड
you have to do the business from that fund and you have to grow. That is the financial management. अगर ये टेक्निक किसी को आ जाती है तो उसको पैसों की जरूरत नहीं है, मतलब खुद का पैसा लगाने की जरूरत नहीं है. ओके, सम अदर डेफिनेशंस आर ऑल्सो गिवन. आई एम चेंजिंग द स्लाइड. यहां पे और भी डेफिनेशंस दिया हुआ है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, कुछ सिंपल डेफिनेशंस है, देख लेते हैं एक बार. Financial management is that managerial activity which is concerned with planning and controlling of the firm's financial resources. देखो, resources बहुत तरह के होते हैं कंपनी में. जैसे कि finance एक resource है, manpower एक resource है. तो जब हम finance के management की बात करते हैं, उसके planning की बात करते हैं, तो that is the financial management. तो बहुत simple language में इन्होंने बताया हुआ है. In other words, it is concerned with acquiring fund, financing and managing the assets to accomplish the overall goals of the business enterprise. अच्छा, अब यहां पे एक वर्ड आया, to accomplish the goals of business. तो यहां पे हम डिस्कशन कर लेते हैं कि किसी भी बिजनेस का गोल क्या होता है, ऑब्जेक्टिव क्या होता है. तो देखो, नॉर्मली कोई भी इंसान जब बिजनेस स्टार्ट करता है तो उसका ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट बढ़ाना, टू मैक्सिमाइज द प्रॉफिट. दिस आई एम टॉकिंग अबाउट वन इंडिविजुअल पर्सन. किसी इंडिविजुअल की अगर हम बात करते हैं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि बिजनेस में प्रॉफिट बढ़े, दैट इज द मेन ऑब्जेक्टिव. हम कोई भी बिजनेस क्यों करेंगे, प्रॉफिट बढ़ाने के लिए करेंगे. बट वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द जॉइंट स्टॉक कंपनी और कॉरपोरेट सेक्टर, तो खाली प्रॉफिट बढ़ाना यही एक ऑब्जेक्टिव नहीं होता है. फाइनेंशियल मैनेजर का मेन वर्क ये होता है कि जो इन्वेस्टर्स है वो इन्वेस्टर्स की वेल्थ में इंक्रीज हो. अब थोड़ा इसको ध्यान से सुनना, इन्वेस्टर्स की वेल्थ कैसे बढ़ानी. जैसे मेरी कंपनी है तो मेरी कंपनी में लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है, तो मेरा मेन ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि मेरे बिजनेस में जो भी प्रॉफिट हो वो तो होगा ही, पर साथ में मेरे साथ जो लोग जुड़े हुए, जिन्होंने मेरे बिजनेस में रुपया लगाया हुआ, इन्वेस्टमेंट किया है, कोई डिबेंचर होल्डर है, कोई शेयर होल्डर है, कोई बैंक है, तो उनकी वेल्थ में भी इंक्रीज हो. तो वेल्थ कैसे बढ़ेगी, तो वेल्थ के लिए यहां पे बोला गया है कि जो इक्विटी शेयर होल्डर्स है, जिन्होंने आपकी कंपनी में पैसा लगाया हुआ है, उन्होंने जो शेयर खरीदे हुए आपकी कंपनी के, उसकी मार्केट प्राइस अगर बढ़ती है तो उनकी वेल्थ बढ़ेगी. तो फाइनेंस मैनेजर हैज टू टेक सच अ फाइनेंशियल डिसीजन विच इंक्रीज द मार्केट प्राइस ऑफ शेयर्स ऑफ ए कंपनी. क्योंकि जब भी मार्केट प्राइस ऑफ कंपनी के शेयर की बढ़ेगी तो इनडायरेक्टली जो इन्वेस्टर्स है उनका वेल्थ भी बढ़ेगा. कैसे बढ़ेगा, एक सिंपल एग्जाम्पल दे देता हूं. मान लो आपने किसी कंपनी में 1000 शेयर्स खरीदे और एक शेयर 10 रुपए का खरीदा है, मतलब आपने 10,000 रुपीज का इन्वेस्टमेंट किया, 1000 शेयर्स खरीदे किसी कंपनी के और 10 रुपए के हिसाब से खरीदे, मतलब 10,000 रुपीज आपने उस कंपनी में इन्वेस्ट किए हैं. इस कंपनी में मान लो आपने 2 साल तक 3 साल तक ये रुपया रखा, तो अब यहां पे 2 या 3 साल के बाद मान लो आपकी इस शेयर के प्राइस मार्केट में 10 रुपया से बढ़कर 200 रुपया हो जाती है. क्योंकि जब भी कंपनी प्रॉफिट करेगी, लोगों को डिविडेंड देगी, उसका प्रॉफिटेबल एंटरप्राइज होगा, अच्छा उसके पास अलग अलग इन्वेस्टमेंट के अपॉर्चुनिटीज होंगे, प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज होगी, तो डेफिनेटली इस कंपनी का ग्रोथ होगा, प्रॉफिट होगा, वो लोगों को ज्यादा डिविडेंड देगी. तो मार्केट में शेयर की प्राइस पे इसके ऊपर इफेक्ट होता है कि जो शेयर स्टार्टिंग में 10 रुपए में सेल हो रहा था वो आज मार्केट में 200 रुपए में बिक रहा है. आप देखो, बहुत सारी कंपनी से शेयर मार्केट में आप देखोगे तो जिन कंपनियों के शेयर के प्राइस आज से 20-25 साल पहले 10 रुपए हुआ करते थे, जो आज 2000, 3000, 5000 तक पहुंच चुके हैं. अब आप सोचो, किसी ने आज से 20 साल पहले अगर किसी कंपनी का 10 रुपए में शेयर खरीदा हो और आज वो शेयर 2000 में बिक रहा है, तो डेफिनेटली बहुत सारा उसको ग्रोथ मिला है.
तो ये वेल्थ बढ़ी है, इन्वेस्टर की वेल्थ कैसे बढ़ती है, जब मार्केट प्राइस ऑफ शेयर बढ़ती है। तो फाइनेंस मैनेजर को क्या करना होता है, उसको ऐसे इन्वेस्टमेंट प्लान्स फाइंड करने होते हैं, ऐसी जगह पर रुपया लोगों का लगाना होता है ताकि मार्केट प्राइस बढ़े और इन्वेस्टर्स की वेल्थ में इंक्रीज हो। तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो मैंने जैसे अभी आपको एग्जाम्पल दिया कि किसी कंपनी में 1000 शेयर खरीदे, आपने 10 रुपए के हिसाब से खरीदे हैं, अब 2 साल के बाद उसके शेयर की प्राइस मान लो 500 रुपया हो जाती है, तो आपको ये जो जंप मिला, 10 रुपए का शेयर अभी 500 रुपए में मार्केट में सेल हो रहा है, तो 490 रुपीज एक शेयर के ऊपर आपको जो गेन हो रहा है, कैपिटल गेन इसको बोलेंगे। जैसे 1000 शेयर है, गिन लो आप 490 × 1000, तो ये जो आपको गेन हो रहा है दैट इज द वेल्थ। तो फाइनेंस मैनेजर को ऐसे प्लान सिलेक्ट करने हैं, ऐसे प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट सिलेक्ट करने हैं जहां पे वेल्थ बढ़े। तो दो ऑब्जेक्टिव की हमने बात की यहां पे, एक तो प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है और दूसरा वेल्थ मैक्सिमाइज करना है। व्हेन आई टॉक अबाउट द मैक्सिमाइजेशन ऑफ द वेल्थ, दैट मीन्स आई एम टॉकिंग अबाउट इंक्रीजिंग द मार्केट प्राइस ऑफ शेयर। देखो, कोई भी कंपनी का मैनेजर मार्केट प्राइस खुद नहीं बढ़ा सकता, मार्केट प्राइस बढ़ाने के लिए उसको ऐसे ऑप्शंस होने चाहिए इन्वेस्टमेंट के, ऐसी जगह पर रुपया लगाना है कि ऑटोमेटिकली मार्केट प्राइस बढ़े। अगर मैं किसी कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मेंबर हूँ, मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ, तो मुझे उस तरीके के डिसीजंस लेने हैं ताकि मेरी कंपनी में प्रॉफिट हो, ग्रोथ हो, एक्सपांशन हो और मार्केट में पॉजिटिव इफेक्ट हो और लोगों में मार्केट में मेरे शेयर की प्राइस बढ़े, कंपनी के शेयर की प्राइस इंक्रीज हो। ये इस तरीके से है कि किसी इंसान की रेपुटेशन वो खुद नहीं बढ़ा सकता है। अगर उसको अपनी रेपुटेशन बढ़ानी है, अपनी इमेज बढ़ानी है, तो क्या करना होता है, उसको ऐसे कुछ एक्शंस करने होते हैं या तो उसको ऐसा कुछ काम करना होता है ताकि मार्केट में ऑटोमेटिकली उसकी पॉपुलैरिटी हो जाए। दैट इज द वेल्थ। फाइनेंस मैनेजर हैज टू टेक सच अ डिसीजन विच इनडायरेक्टली इंक्रीज द मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर। आपने ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे मार्केट में जिनको आप पहचानते भी नहीं थे, पर आज आप उनको पहचानते हो, आप उनके वीडियोस देखते हो, आप उनको सुनते हो, तो ये उनकी वेल्थ बढ़ी है, उन्होंने कुछ किया होगा। सिमिलरली फाइनेंस मैनेजर हैज टू डू समथिंग, ही हैज टू इन्वेस्ट फंड इन सच अ वे दैट इनडायरेक्टली इट इंक्रीज द मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर। और जब मार्केट प्राइस शेयर की बढ़ती है तो शेयर होल्डर्स की वेल्थ बढ़ती है, एंड दैट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अच्छा, सेकेंड डेफिनेशन में आपको बताया, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैन ऑल्सो बी डिफाइन एज प्लानिंग फॉर द फ्यूचर ऑफ ए बिजनेस एंटरप्राइज टू एंश्योर अ पॉजिटिव कैश फ्लो। अच्छा, यहाँ पॉजिटिव कैश फ्लो की बात की है, जिसका मतलब होता है प्रॉफिट। कैश फ्लो मतलब आपके बिजनेस में जो कैश आ रहा है वो कैश फ्लो। एक तो कैश इनफ्लो होता है, एक कैश आउटफ्लो होता है। जब आप कहीं पे पैसा इन्वेस्ट करते हो तो दैट इज कैश आउटफ्लो, और उस इन्वेस्टमेंट से जब आपको रिटर्न मिलना चालू हो जाता है तो दैट इज कैश इनफ्लो। ये दोनों पॉजिटिव होने चाहिए, नेगेटिव या तो जीरो नहीं होना चाहिए। कहीं पे आपने इन्वेस्ट किया और वो प्लान बंद हो गया और अब उसमें से कोई रिकवरी नहीं हो रही है, तो दैट विल बी द नेगेटिव इनफ्लो, जीरो इनफ्लो, तो दैट इज नॉट अ गुड फाइनेंशियल मैनेजमेंट। हम बहुत सारी जगह पर देखते हैं कि कुछ बिल्डर लोग बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना देते हैं, फिर बाद में पता चलता है कि गलत लैंड के ऊपर इन्वेस्टमेंट हो चुका है, तो नो वन इज रेडी टू बाय देयर, या तो उसको कुछ परमिशन नहीं मिली है, सो नो वन इज रेडी टू इन्वेस्ट इन दोज बिल्डिंग, तो उसका पैसा वहां पे पड़ जाता है, फिर वो पैसा गया, तो दैट इज नॉट अ प्रॉफिटेबल फाइनेंशियल मैनेजमेंट डिसीजन। सो एज ए फाइनेंस मैनेजर यू हैव टू टेक प्रॉफिटेबल डिसीजन विच रिजल्ट इन टू पॉजिटिव कैश आउटफ्लो, बिकॉज द मनी विच यू आर इन्वेस्टिंग दैट इज नॉट योर ओन, यू आर इन्वेस्टिंग द मनी ऑफ अदर्स। किसी का रुपया आप बिजनेस में लगा रहे हो, सो इट बिकम्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू इन्वेस्ट इट इन अ प्रॉफिटेबल मैनर। तो यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस दी है जिसके ऊपर हम ज्यादा तो डिस्कशन नहीं करेंगे, बिकॉज एवरी वन इज सीइंग ओनली टू थिंग्स, रेजिंग फंड एंड सेकंड बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ फंड। तो
So this was all about the meaning of the financial management. Now, our next topic is finance function. अब फाइनेंस फंक्शन है क्या वो पहले समझ लेते हैं। अभी जो मैंने डिस्कशन किया उसी में भी फाइनेंस फंक्शन कवर हो ही चुका था। बेसिकली फाइनेंस फंक्शन इंक्लूड्स टू मेन एक्टिविटीज, फर्स्ट इज कलेक्टिंग फंड फ्रॉम द मार्केट एंड सेकंड इज इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड। ये उसका मेन दो क्राइटेरिया है। इसके अलावा तीसरा ऑप्शन भी यहां पे ये होता है कि आपने मार्केट से फंड कलेक्ट किया, उसको इन्वेस्ट किया, बाद में जो रिटर्न मिलेगा, जो प्रॉफिट आपको मिलेगा, उस प्रॉफिट को आपको इन्वेस्टर को देना है, मतलब इक्विटी शेयर होल्डर को देना है इन द फॉर्म ऑफ डिविडेंड। जब आप इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड देते हो तो कितना डिविडेंड उनको देना है, जो प्रॉफिट हुआ पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूट कर देना है, या तो उसमें से कुछ पोर्शन देना है और कुछ पोर्शन कंपनी के पास रखना है एज ए रिजर्व। तो ये जो डिसीजन है उसको फाइनेंस डिसीजन कहते हैं, उसे फाइनेंस फंक्शन कहते हैं। तो फाइनेंस फंक्शन इंक्लूड्स बेसिकली थ्री डिसीजन। नाउ फर्स्ट इज कहां से फंड कलेक्ट करना है, दैट इज नोन एज फाइनेंसिंग डिसीजन। यहां आपको स्लाइड पे लास्ट में दिख रहा होगा वेयर टू गेट द मनी फ्रॉम, दैट इज फाइनेंसिंग डिसीजन। ये तीन वर्ड आपको समझने हैं। सेकंड है वेयर टू इन्वेस्ट दिस फंड, दैट इज इन्वेस्टमेंट डिसीजन। और जब आप इन्वेस्टमेंट कर लोगे तो आपको जो प्रॉफिट होगा उसमें से कितना डिविडेंड देना है और कितना कंपनी को अपने पास रखना है, दैट इज द डिविडेंड डिसीजन। सो थ्री डिसीजन टूगेदर आर नोन एज फाइनेंस फंक्शन। So finance function is the sum total of financing decision, investment decision and dividend decision. So finance function refers to the raising of fund and investing them for generating returns and paying returns to the supplier of the fund. Tino cheezes mein aa gayi, raising of fund, that is financing decision, investing them, that is the investment decision, and generating returns, that is profit, and paying returns to the supplier of the fund, that is the dividend decision. कि जिन्होंने पैसा लगाया है उनको आप रिटर्न दोगे, बदले में कुछ दोगे, that is the dividend. Financial management is concerned with financing, investing and dividend decision in relation to the objectives of the company. Thus financial management is concerned with the efficient acquisition, that is financing and allocation of a fund with the objective to make profit. In other words, focus of financial management is to address three major financial decisions, and they are the investment decision, financing decision and dividend decision. In tino ko aap combine karoge to ban jata hai finance function. Now in the next meeting I am meeting with you, I am sending the second link.